माय न्यू अनदर वीडियो। तो गाइस ये मैंने कल बनाई है ने डेंजी चेनसॉ मैन की फ़ोटो। तो गाइस ये मैंने बनाई है कल और मैंने बोला था कि इसे बाद में शेडिंग करेंगे। अभी तक मैंने शेडिंग इतने करा है इसकी। तो गाइस मैं करने वाला उसकी आज शेडिंग। तो देखेंगे अपनी जितनी परफेक्ट शेडिंग बनेगी उतना ही अच्छा दिखेगा अपना ये चेनसॉ मैन। तो गाइस देखेंगे कि शेडिंग कैसी परफेक्ट बनती है क्या। गाइस हमें पहले अपने जो टूल्स लगते हैं अपने शेडिंग को देखना पड़ेगा। जो कि ये अपनी चारकोल पेंसिल जो कि लगने लिए अपनी ये ब्लैक पेन और ये अपनी ग्रेफाइट मैकेनिकल पेंसिल और कुछ ये सरा का लेजर। तो गाइस अपनी ब्लेंडिंग करने में लगेगा अपने को ब्रश। ये ब्रश है जो कि ब्लेंडिंग करने में काम आएगा। इतने सारे अपने को टूल्स लगेंगे अपने चेनसॉ की शेडिंग में। तो जल्दी से फटाफट करते हैं इसकी शेडिंग। Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes. तो गाइस फाइनली अपनी ये चेनसॉ वाली ड्राइंग पूरी कंप्लीट होती है, जो कि ऐसी कुछ दिख रही है, जो कि मेरे से तो परफेक्ट है। क्योंकि मैंने इसकी करा है शेडिंग, बहुत अच्छी लग रही है। ये भी ऐसी फोटो है जो कि अपने मुंडा काड़ा है इसका फेस। गाइस बताना कमेंट में कैसी दिख रही है ये फोटो। बढ़िया दिख रही है, अच्छी। तो गाइस ये आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। Like a river rolling